25 मॉडल CD70 है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर हमने सीलेंट वगैरह लगाया ताकि मरगाड़ को जंग ना लगे। जब भी हम सीलेंट लगाते हैं तो ये किचन मैट लाजमी लगाते हैं। उसका फायदा ये होता है कि इधर करीब लेके आए, ये जो लेके आए आप देख सकते हैं इसके ऊपर कितना कितना गंद लगा हुआ है। अगर ये ऐसे ही यहाँ पे गंदा होता रहेगा ये फटाफट गल जाएगा। अब इस जगह पे हम ये किचन मैट की रबड़ आ जाती है तो ये चिमटे का जो है गंदा नहीं होने देता, गलने नहीं देता। तो डबल डबल कोट हमने सीलेंट इसमें लगा दिया है। जहाँ पे जंग मलगाट जो है गलता यहाँ से है, इस हिस्से में से। तो जब भी सीलेंट या कंपाउंड लगवाएं इस हिस्से में ज्यादा करवाएं ताकि आपका मरगाट गले ना, जंग ना लगे और इसकी लाइफ लॉन्ग हो जाए। तो किसी ने भी अगर ऐसे ही अच्छा मियारी काम करवाना है आप अब्दुर्रहमान के पास आ सकते हैं। अब्दुर्रहमान का नंबर और एड्रेस अब्दुर्रहमान की बायो में है। अब्दुर्रहमान ऑटो एंड शार्क स्पेशलिस्ट।